अभी हम लोग कंप्रेसर को ठंडा करेंगे। बहुत गर्म हो गया था, इसमें पूरा कचरा भरा हुआ था। ये देखें कचरा इधर पड़ा हुआ है। अब इसको सफाई किया, इसको ठंडा करेंगे, उसके बाद इसको स्टार्ट करेंगे। शवेल चेक करो, देखें कितना जल्दी सूख रहे हैं, इतना गर्म है कंप्रेसर। अभी ठंडा किया इसको, अभी इसको स्टार्ट करेंगे।